गाइस कैसे हो आप लोग। तो आ चुके हैं एक नई ब्लॉग के साथ और आज मैं बहुत ज्यादा खुश हूँ क्योंकि आज मैं जा रहा हूँ अपना न्यू पीसी बिल्ड कराने। तो चलिए गाइस फटाफट से चलते हैं बिना लेट किए हुए। तो गाइस हेलमेट ले चुके हैं और अभी हम लोग चलते हैं। चप्पल पहन लेते हैं और चलते हैं फटाफट से और फिर मिलते हैं दुकान पे। तो फाइनली गाइस हम लोग पहुंच चुके हैं अपना कंप्यूटर शॉप और अभी चलते हैं अंदर। फाइनली हम लोग आ चुके हैं अपना कंप्यूटर जो पीसी बिल्ड कराना है। अभी देख सकते हैं ये सब सेटअप लग चुका है और अभी भैया बताएंगे क्या क्या लग रहा है। तो भैया बता दीजिए सब कुछ। देखिए इसमें आपको जो है ये Ryzen 5 5600G प्रोसेसर दिया हुआ है, जिसमें आपको जो है 6 कोर का प्रोसेसर है और साथ में आपको ये मदरबोर्ड है गीगाबाइट का B550। ठीक है, इसके साथ में आपको 16 GB का रैम मिल रहा है 3200 मेगाहर्ट्ज का। उसके साथ में आपको WD का ब्लू SSD है NVMe और ग्राफिक्स कार्ड है गीगाबाइट का 1650। और ये देख सकते हैं ये कोर्सेल का पावर सप्लाई है 550 वाट का। और साथ में आपको ये गेमिंग कैबिनेट किया हुआ व्हाइट कलर में ग्लास बॉडी में। और इसके साथ में आपको जेब्रोनिक्स का कीबोर्ड माउस दिया हुआ है गेमिंग ट्रांसफार्मर और ये 32 इंची का डिस्प्ले दिया हुआ है आपका जेब्रोनिक्स का कर्व में। तो अभी भैया बताने वाले कि इसका पूरा कॉस्टिंग क्या पड़ा है। तो भैया बता दीजिए इसका कॉस्टिंग आपको सबकी बस 66,500 का है ये। तो गाइस बहुत अच्छा कैबिनेट है और ये जो भी जितना पीसी बिल्ड हो रहा है बहुत अच्छा है। और इस शॉप का नाम है झझरिया कंप्यूटर्स रायडेला। आप लोग आइए यहाँ विजिट कीजिए। बहुत सामान जितना भी सामान है सब कुछ अच्छे से मिल जाएगा आपको। तो गाइस आइए विजिट कीजिए। अभी इसका अनबॉक्सिंग होगा तो मिलते हैं उसके बाद।
फाइनली हम लोग का सेटअप पूरा रेडी हो चुका है। देख सकते हैं ये पीसी भी स्टार्ट हो चुका है और इसी के साथ आज का ब्लॉग करके हम लोग खत्म। टाटा बाय बाय। ठीक है।